हेलो एवरीवन, वेलकम यू ऑल टू पीएनएस एजुकेशन यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आपको थंबनेल से आइडिया लग गया होगा कि एसएससी सीजीएल 2024 का जो टायर 2 का एग्जाम हुआ था उसका अभी एक आरटीआई का रिप्लाई आया है, जिसमें अटेंडेंस के बारे में कितने लोग अपीयर हुए थे, एग्जाम में अटेंडेंस क्या रही थी, उसके बारे में उस आरटीआई में रिप्लाई दिया गया है एसएससी की तरफ से। ठीक है, तो इस वीडियो में वहीं आपको डेटा शो करने वाला हूं कि जो 18 तारीख को, 18 जनवरी को, 19 जनवरी को और 20 जनवरी को 3 एग्जाम हुए थे एसएससी टायर 2 का। एसएससी टायर 2 या फिर इसको आप मेंस कह लीजिए। इसका जो एग्जाम हुआ था, इसमें जैसा कि आपको मालूम है फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट, दो शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, जिसमें कि फर्स्ट शिफ्ट में आपका नॉर्मल एग्जाम होता है और सेकेंड शिफ्ट में टाइपिंग होता है। ठीक है, तो कितने लोग कैंडिडेट इसमें अपीयर हुए थे उसके बारे में बताएंगे। साथ ही आपको मालूम है 18 जनवरी का जो एग्जाम का टाइपिंग था, वो टाइपिंग पेपर दोबारा लिया गया था 31 को, तो उसके बारे में भी इस आरटीआई में बताया जाएगा कि कितने लोग अपीयर हुए थे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए स्क्रीन पे आपको ओरिजिनल आरटीआई शो हो रहा होगा। 18 तारीख को, 18 जनवरी को शिफ्ट 1 में यहाँ पर देखिए 75,290 लोग अपीयर हुए थे, अटेंडेंस रही थी। शिफ्ट 2 में जो टाइपिंग होता है उसके लिए 74,960 कैंडिडेट यहाँ पर अपीयर हुए। ठीक है, यहाँ पर लिखे लगभग 300 के अप्रोक्स जो है वो कैंडिडेट टाइपिंग देने नहीं आए। मतलब समझिए कि इतने लोग टोटल अपीयर हुए आपके 18 जनवरी के शिफ्ट में। 19 जनवरी को 9,604 जो जेएसओ का पेपर होता है उसके लिए अपीयर हुए थे। 20 जनवरी को 77,786 कैंडिडेट शिफ्ट 1 में अपीयर हुए और शिफ्ट 2 में 77,495 कैंडिडेट। ठीक है, उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि 18 तारीख वाले में क्या हुआ था, टाइपिंग यहाँ पे कैंसिल हुआ था। टाइपिंग कैंसिल होने के बाद क्या हुआ था, 31 को यहाँ पर देखिए 31 को एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट कराया गया था। तो 31 में जो एग्जाम कंडक्ट कराया गया उसमें टोटल जो है 52,129 कैंडिडेट री एग्जाम में अपीयर हुए थे। ठीक है, तो मानिए आपका जो 18 जनवरी में जो ओरिजिनल कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन में चांसेज है वो 52,000 है और शिफ्ट 2 में आपको 77,495 है। तो इसको अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 9, 5, 14, 11, 12, 6, 9, 12 यानी कि 1,29,000 कैंडिडेट जो है लगभग 18,000 पोस्ट के लिए यहाँ पर फाइट करने वाले हैं। आपका जो ओरिजिनल 18,174 पोस्ट है शायद उसके लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे लगभग आपको 7 to 8 टाइम्स आपको यहाँ पर फाइट है कंपटीशन में। ठीक, ये था दोस्तों अपडेट जो आरटीआई के बारे में आपको बताना था। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। ऐसे ही एसएससी से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है आपको इस चैनल के माध्यम से मैं देने का प्रयास करता हूं। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, साथ ही साथ आपको मेरा यहाँ पर इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप और टेलीग्राम तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाकर वहां से जुड़ना चाहे तो जुड़ सकते हैं। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।